खोलो इसको, खोलो। ये पहले मोटर को घुसकाओ ना, स्टप डाउन घुसकाओ मोटर को आराम से। हाँ, ये पूरा मैग्नेट है डीसी मोटर में, ये पूरा मैग्नेट है। देखो टच करो वापस, तो किस तरह खींचेगा, देखा। चलो, इसीलिए डीसी मोटर को कभी भी हाथ से नहीं घुमाना चाहिए। अगर सप्लाई नहीं है तो मत घुमाओ, छोड़ दो। हाँ, नहीं तो क्या, बोर्ड इसके अंदर किट है, जो कनेक्शन है ना, इसके अंदर बोर्ड है, वो घुमाओगे ना वो फेल कर जाएगा बोर्ड। इसीलिए मना करता है, कभी भी उसको हाथ से नहीं लाना चाहिए, डीसी मोटर खास करके। एसी मोटर घुमा सकते हो क्योंकि उसमें सप्लाई नहीं रहता है, और डीसी मोटर में क्या है ना कि सप्लाई रहे ना रहे तुम उसको नहीं घुमाना है, मना करता है कंपनी। चलो खोलो इसको, खोलो। ये जो बैरिंग इसका है ना, ये वाला, ये देखो, ये बैरिंग में महसूस करोगे तो हल्का सा वाइब्रेट का साउंड आ रहा है, इसीलिए जब तेज ये घूम रहा होगा ना आवाज़ कर रहा होगा। इसको चेंज करेंगे ठीक हो जाएगा। खोल दो इसको, खोलो, बैरिंग चेंज कर दो खोल के। पहले ब्लोअर निकाल लो। एलंकी की नट है, एलंकी है ना, ठीक। खोलो, एकदम आराम से निकल जाएगा ये। ज़्यादा बस ये देखना कि एलंकी भुलाए नहीं, अगर भुला गया तो फिर मिलेगा नहीं वो एलंकी। निकालो, इधर घूम जाओ, देखो मैं ऐसे घूमूँ। हाँ, निकालो अभी आराम से, नीचे ब्लोअर डैमेज नहीं हो, उसको ऊपर पैर से पुश कर लो ना। हाँ, निकल रहा है आराम से, देखो चोट नहीं लगे। हाँ, ऊपर आ रहा है। थोड़ा सा अगर ऑयल डाल दोगे ना तो इतना मेहनत भी नहीं करना पड़ेगा। थोड़ा सा ऑयल डालो, बस बस। अब इसको वापस नीचे करो, नीचे करो, मार के ऐसे हाथ से दाबो नीचे। हाँ, थोड़ी पकड़ी पकड़ी अब सर बैठी थी, खींच को घुमा तो गिराओ, फिर दिख गया। हाँ, निकालो। हाँ, निकल गया ना। अब उसी तरह उसको भी निकालो, उसको भी निकालो। के हाँ, आराम से, मोटर डैमेज नहीं हो। थोड़ा ऑयल डालो हल्का सा, धीरे धीरे घुमा। हाँ, धीरे धीरे घुमा के निकालो, आराम से निकलेगा। हाँ, एक वन था, वन साइड ऐसे। हाँ, निकल रहा है ना, देखिए निकल रहा है। देखो बाहर आया, अगर नहीं बाहर आया तो उसको थोड़ा छोड़ दो। थोड़ा हल्का हाँ, गया ना अंदर, ठीक है। माइनर गया। हाँ, ठीक है, थोड़ा और हल्का तो घुमाओ और अपनी तरफ खींचो उसको, तो ही निकलेगा वो। चलिए